5 ऑफ ग्रीन लाइन 25 मिनट लेट आ रही है 105 प्लस की स्पीड से। और सामने देखें ट्रैक में लड़का खड़ा हुआ है और ट्रेन अपनी फुल स्पीड से आ रही है, फुल धुआं मट्टी उठाते हुए। वो परे हो जा पैन दी, परे हो जा। हो गया जी।